ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ? ਕਿੱਕ ਮਾਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਪੈਰ ਤੇਰੇ ਲੱਗ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਮੈਨੂੰ ਆਂਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਪਲਾਸਰੇ ਨਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਚੱਲ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵਧਾਉਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ। ਤਾਈ ਤੇ ਇੱਥੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਵੇ ਚਈ ਮਈ ਜੀ। ਤਾਈ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਲੋਕੀ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਪਏ। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल जसर्श। की हाल चाल तुहाडा सारयां दा? होप करदे आं तुसीं सारे ठीक होवोगे। सो गाइस, अज असीं आए हां जिद्दर दी जिद पकाउण। उधर देखो की कर रही है। ओ पैर तेरे लगदे नहीं। मैं किक मार रही हां। देखो मैं तुहानूं दिखांदा। धुप बहुत आ गाइस, इस करके सानूं इधर रखना पै रिहा हाथ अपना। इधर की कर रही है? किक मार रही है। पैर तेरे लग नहीं रहे। आ देखो, सोच लगा सोच लाई। आलो आने चलाना बुलट। आलो किक किक मार रही मैं। आलो खाली है गाइस, इन्हें जिद फड़ी सी। पैर देख लो, ये लगते नहीं। इन्हें जिद फड़ी सी मैं बुलट चलाना। बुलट चलाना अब। बुलट पहला बुलट जिड्डी हो ते जा। लाओ जी लाओ जी लाओ जी। रुक मैं तेन किक मार के दूंगा। रुक ते एदा थोड़ी चल जाना कि एक मारी तो बुलट चल गया। खलोते खलोते स्टार्ट करता। अच्छा वह भी मैं करा, फिर चला मैं ही लेना। तू रह नहीं दे। होगी शांति पैगी काल जे में ठंड। स्टैंड ला, स्टैंड ला ला हो वाला। मैं ये मतलब वो दो तीन ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਈਡ ਲਾਉਂਗੀ ਨਾ। ਜਸਰਾ ਲੱਗਾ ਨਹੀਂ ਸਟੈਂਡ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਡਰਾਂਦੇ ਕਿੱਥੇ ਮਜ਼ਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਹਜੇ ਮੈਂ ਲਾਉਂਗੀ ਦੋ ਤਿੰਨ ਝੂਟੇ ਹੋਰ, ਪਰ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਗਾਈਸ। ਟਰਾਈ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਇੱਕ ਵੱਜਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ यार, जेड़ी चीज़ा नहीं हो पांदियां ओही करन दा मजा आंदा। चल ते मैं किक मारदी, फिर चुक्या भी नहीं गया। फिर ओ चुक्या गया, फिर गियर भी नहीं पिया। फिर जे गियर पिया चला भी। पता थोड़ी मेनू ते एक्टिवा चलानी आंदी, ओच कोई गियर ही नहीं हुंदा। फिर एक्टिवा चलाओ ना। मैं वैसे ही एक शौक हुंदा बंदे नूं यार। ते ए मेनू ए एदा डर हैगा, सलेंसर लग जांदा है। सलेंसर इत्थे आ, सलेंसर आ ए ओथे थोड़ी सलेंसर हैगा। नहीं आ जी, नहीं आ नहीं लगदी। ओ थल्ले लगेगी। चलिए बाबा जी चलो। हूँ तो वैसे गाइस सनसेट भी हो गया। सीखते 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 चलिए, सनसेट हो गया है। ये साडा बुलट साउ पुत, मैं साउ पुत हो है का ना। दस मैं कोई नशे करता? जरूरी है तो ये गुस्सा करते हो। चलिए फिर चला लिया बुलट। लथ गया चा।
ओके हो गया काम, तसल्ली हो गई है, जा सकते हैं घर आप। चलो चलिए। हाँ जी चलो गए। मैं थक गया हूं। थक इतना बुलेट चलाया थक गया। नहीं मैं सीखा है, वैसे मेनू अजे आया नहीं है, आना ही नहीं है। बहुत बहुत पर है बंदे का हौसला ही नहीं बढ़ाते ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ। ਤਾਈ ਤੇ ਇੱਥੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ ਵੇ ਜੀ ਮਈ ਜੀ। ਤਾਈ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਲੋਕੀ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਪਏ। ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕੀ ਬੁਲਟ ਥੋੜੀ ਸਿੱਖਣ ਜਾ ਰਹੇ। ਤੁਸੀਂ ਹੌਸਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵਧਾਉਂਦੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਤੇ। ਚਲੋ ਬਾਕੀ ਗਾਇਜ਼ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਕੱਢੀਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ, ਘਰ ਚੱਲੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਾਮ ਪੈ ਗਈ ਆ। ਫਿਰ ਕੁਝ ਖਾਈਏ ਪੀਏ, ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਆ। ਬਾਕੀ ਅੱਜ ਬਾਹਰ ਦਾ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ ਤੁਸੀਂ? ਨਹੀਂ ਘਰ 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 ਜਾ ਕੇ ਚਾਹ ਚਾਹ ਚੂ ਪੀਨੇ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਵੈਸੇ ਵੀ ਅੱਜ ਫੀਵਰ ਹੈਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਦਵਾਈ ਲੈ ਕੇ ਦੋ ਰਸਤੇ ਚ। ਹੋ ਹਾਏ ਤਾਂ ਛੇ ਨਹੀਂ, ਨਹੀਂ ਮੰਮਾ ਨੇ ਮੈਂ ਦੋ ਚਾਰ ਮਾਰਨੀਆਂ ਸੀ। ਚਲੋ ਬਾਕੀ ਗਾਇਜ਼ ਮਿਲਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ। ਗਾਇਜ਼ ਟ੍ਰਿਪਲਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ ਸ਼ਰੇਆਮ। ਡਾਕੂ ਬਣੇ ਆ, ਉਹ ਲੁੱਟੀਆਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ। ਬਾਕੀ ਮਿਲਦੇ ਘਰ ਜਾਵੇ, ਚਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਫੋਨ, ਐਵੇਂ ਨਜਾਇਜ਼ ਚਲਾਨ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਸੋ ਗਾਈਜ਼ ਨਾਓ ਆਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਟੈਲ ਯੂ ਆਲ ਕਿ ਅਸੀਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਬੈਠੇ ਆਪਣੇ ਨੇਲ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨਸ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਲਾਈਕ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨੇਲਸ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਛੋਟੂ ਛੋਟੂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਬਿਕੋਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਨੇਲ ਬਾਈਟਿੰਗ ਦੀ ਵੀ ਹੈਬਿਟ ਆ। ਬਟ ਜੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਨੇਲ ਬਾਈਟਿੰਗ ਕਰਦੀ ਤਾਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨੇਲਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰੋ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਮੇਰਾ ਹਜੇ ਤੱਕ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਵਲੋਗ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ, ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਮਾਰਕੀਟ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਕੀ ਬਾਏ ਕੀਤਾ ਨੇਲ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲਈ। ਐਂਡ ਐਟ ਵੈਰੀ ਲੋ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਮਿਲ ਗਿਆ ਸੀ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਇਹ ਗਾਈਜ਼ ਮੈਂ ਲਿਆ ਸੀ ਸੈਲੂਨ ਨੇਲ ਟਿਪਸ ਦਾ ਇੱਕ ਬੋਕਸ, ਜਿਹਦਾ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ 200 rupees ਹੈਗਾ ਆ। ਐਂਡ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਸਾਰੇ ਨੇਲ ਟਿਪਸ ਆ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਯੂਅਰ ਸਾਈਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਐਂਡ ਗਾਈਜ਼ ਨੈਕਸਟ ਥਿੰਗ ਜੋ ਮੈਂ ਨੇਲ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਬਾਏ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਸੀ ਇਹ ਨੇਲ ਗਲੂ, ਸ਼ੀਲ ਦੀ ਸ਼ਿਲਜ਼ ਦੀ ਨੇਲ ਗਲੂ। ਐਂਡ ਇਹਦਾ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਸੀ 200 rupees 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਪਈ ਹੈ। ਐਂਡ 200 rupees ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨੇਲ ਟਿਪਸ ਵਾਲਾ ਬੋਕਸ ਪਿਆ। ਐਂਡ ਯੂ ਕੈਨ ਸੀ ਵਿਦਇਨ ਲਾਈਕ 400 ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨੇਲ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਲੂੰਗੀ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਦੋ ਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਕਸੀਮਮ 10 to 12 ਟਾਈਮਸ ਆਪਣੀ ਨੇਲ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ। ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟਸ ਜਸਟ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਇਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੈਨ ਡੂ ਆਰ ਨੇਲ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨਸ ਐਟ ਹੋਮ ਐਂਡ ਆਪਣੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਅਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਦੇ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਕ ਬਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਵੇਂ ਪੋਸੀਬਲ ਆ। ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵੈਸੇ ਮੇਰੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਈਜ਼ੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਟਰਾਈ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ। ਐਂਡ ਮੈਂ ਫਿਲਹਾਲ ਵੀ ਐਸੇ ਬੋਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਣੀ ਸਿਸਟਰ ਇਨ ਲਾਅ ਦੇ ਵੀ ਨੇਲ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨਸ ਕੀਤੇ ਆ। ਐਂਡ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨੇਲ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨਸ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਸ਼ੇਪ ਵਗੈਰਾ ਦੇਣੀ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੂੰਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲਿਟਰਲੀ ਸ਼ੇਪ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਕੀ ਸਭ ਕੁਝ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ। ਸੋ ਗਾਈਜ਼ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਟਾਰਟ ਨੇਲ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਹਨਾਂ ਮਿਲੋ, ਮੇਰੇ ਭੋਲੂ ਨੂੰ ਮਿਲੋ। ਮੈਂ ਇਕੱਲੀ ਬੈਠੀ ਸੀ ਸੋ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾਲ ਬਿਠਾ ਲਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੰਪਨੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਐਂਡ ਗਾਈਜ਼ ਮੇਰੀ ਵੋਇਸ ਥੋੜ੍ਹੀ ਚੇਂਜ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ ਬਿਕੋਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੀਵਰ ਐਂਡ ਕੋਲਡ ਸੀ, ਬਟ ਨਾਓ ਆਈ ਐਮ ਫੀਲਿੰਗ ਵੈਲ। ਸੋ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਬਟ ਮੇਰੀ ਵੋਇਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੇਂਜ ਆ, ਸੋ ਯੂ ਕੈਨ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ। ਐਂਡ ਚਲੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਟਾਰਟ। ਐਂਡ ਇਹ ਨੇ ਗਾਈਜ਼ ਨੇਲ ਟਿਪਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ, ਬਿਕੋਜ਼ ਕੁਛ ਸਾਈਜ਼ਸ ਵੱਡੇ ਆ ਲਾਈਕ ਆਹ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਐਂਡ ਕੁਛ ਸਾਈਜ਼ਸ ਬਹੁਤ ਛੋਟੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਫਿੰਗਰ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਸਾਈਜ਼ ਨੂੰ ਫਾਇੰਡ ਆਊਟ ਕਰਕੇ ਦੈਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਫਿੰਗਰ 'ਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਦਿਸ ਵਨ ਇਜ਼ ਗੁੱਡ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਨੰਬਰ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਿਮਿਲਰ ਨੇਲ ਆਪਣੀ ਇਸ ਹੈਂਡ ਦੀ ਫਿੰਗਰ ਲਈ ਵੀ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕਮੈਂਟਸ ਆਈ ਨੋ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਕਿੱਥੋਂ ਬਾਏ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਔਨਲਾਈਨ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬਾਏ ਕੀਤਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਔਨਲਾਈਨ ਸ਼ੋਪ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬਾਏ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਇਹ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਮੇਰਾ ਲਾਸਟ ਵਲੋਗ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੋਪ ਤੋਂ ਇਹ ਬਾਏ ਕੀਤਾ। ਐਂਡ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸ਼ੋਪ 'ਤੇ ਵੀ ਗਈ ਸੀ, ਉਹ ਵਲੋਗ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੋਪ ਦਾ ਨੰਬਰ ਐਂਡ ਐਡਰੈਸ ਮੈਂ ਸਭ ਕੁਛ
लाइक दिता है. नैक्सट स्टैप इज गाइज ए नेल पेंट्स एंड ऑल नेल असैसरीज रखी हुई हैं लाइक नेल रिमूवर नेल पेंट रिमूवर सॉरी नेल आर्ट ब्रश एंड ए है नेल फाइनर नेल कटर एंड हूँ असं की करना है कि अपनी जो भी नेल ग्लू आ उन्हों बहुत ही केयरफुली नेल्स के बिल्कुल नीचे अप्लाई करके तो नेल्स नू केयरफुली नेल के बिल्कुल टिप के उत्ते लगाना क्योंकि नेल ग्लूज काफ़ी स्ट्रोंग होंगे तो जो वो स्किन के उत्ते लग जाए तो बहुत ज़्यादा इचिंग होंगी है. सो इनू बहुत ही केयरफुली तुसी जस्ट नेल टिप के नीचे लगा के इवें ते नेल दे उपर ही इनू अप्लाई करना. लाइक एवे तुसी देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा नैचुरल लग रहा है ते बिल्कुल भी आर्टिफिशियल नहीं लगेगा जो ते नेल पेंट अप्लाई हो जाएगी. जो तुम्हें थोड़ा जहा होर नैचुरल चीज़ चाहिए है गाइस तो तुम अपने ए वाले इतों जरा नैचुरल स्किन है उन्होंने थोड़ा जहा पिछे हटा के लाइक इवें कुछ करके बट तू पेन ना हो उस अकॉर्डिंग जिदा अपनी स्किन थोड़ा पिछे करके तो दिन तभी अप्लाई कर सकते हो ताकि नेल प्रॉपरली नैचुरल लगे. बाकी तुसी बाकी दे सारे नेल्स सेम प्रोसीजर दे नाल अपने नेल्स ते अप्लाई कर सकते हो सेम ग्लू अप्लाई करके बहुत ही ज़्यादा केयरफुली अगेन सेम थिंग उनु 30 सैकेंड्स लई. गाइज ये भी बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो भी तुसी नेल किसी भी ग्लू दे नाल लगाते हो किसी भी ग्लू दे नाल उनु एटलीस्ट 30 सैकेंड्स लई प्रेस करके रखो एंड फिर बहुत अच्छा इफेक्टिव रिजल्ट रहिंदा है एटलीस्ट 30 सैकेंड्स. नेल टिप्स गाइज मैं अप्लाई कर लिया सारे नेल्स के उत्ते मैं नेल्स के टिप्स अप्लाई कर लिया एंड ये बहुत ज़्यादा लंबे है तो जे तुसी इन्हां दी फुल लेंथ रखनी है तुसी फुल भी रख सकते हो अदरवाइज अपने अकॉर्डिंग तुसी इन्हां नू कट कर सकते हो. इस तो इलावा तुसी उन्हां नू राउंड शेप देनी है या एवें ही इन्हां नू बैलरीना शेप च रखना लाइक चोरस चोरस जिन्हों कह सकते असीं बॉक्स वाली शेप च रखना तो वो भी कर सकते हैं वो ए नेल फाइनर दे नाल ही पॉसिबल है. एंड इस तो पहला तुसी अपने नेल्स नू अपने अकॉर्डिंग कट कर लो जिवें जिन्नी भी लेंथ तुसी इन्हां दी रखनी है. मैनू मेरे अकॉर्डिंग तो बहुत ज़्यादा लौंग आ सो मैं इन्हां नू थोड़ा जहा कट करूँगी फॉर श्योर इक्वल कटिंग करनी है सारे नेल्स की. सो गाइज आ देख सकते हो तुसी शेप फाइनल शेप जो मैं अपने नेल्स नू देन जा रही हाँ दूसरे नेल्स से तो फर्स्ट नेल से तुसी डिफरेंस देख सकते हो इनू मैं शेप दिती है एंड ए नैचुरली जिहड़ा मैं कट किया एंड तुसी अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे सकते हो अपने नेल्स नू यू कैन सी कोई भी शेप जो तुहानू पसंद आ तुसी दे सकते हो बट मैनू आ शेप ज़्यादा वधिया लगती है सो मैं ए दूंगी एंड सारे नेल्स नू एवें फाइन करके शेप दे सकते आ ते डिपेंड आ बस तुसी नेल फाइनर किवें चलाउंदे हो. बाकी गाइज बहुत ज़्यादा सिंपल आ बहुत ज़्यादा सटल आ डन विद द नेल्स शेप गाइज यू कैन सी मैं सारे नेल्स नू सेम इक्वल जी शेप देती है. तो हुण टर्न आ नेल पेंट दी बिकॉज मेरे नेल्स बहुत छोटे आ तो मैं ऑलमोस्ट 12 ही नेल एक्सटेंशनस करवानी हाँ तो आ सारे मेरे को नेल पेंट्स आ एंड इस तो इलावा ये भी मेरे को नेल पेंट्स है गया तो मैं इन्हों कोई भी सिलेक्ट करके इन्हों के अकॉर्डिंगली नेल आर्ट कर लेनी हूँ एंड ये भी सारे नेल पेंट्स आ तो जिहड़ा गिरिया आ तो मेरा हुण माइंड हैगा कि मैं यही वाला नेल पेंट अप्लाई करा नेल्स ते एंड इहदे उपर मैं ब्लू शेड दे नाल नेल आर्ट करा कैटराइज दी नेल पेंट आ एंड ये है ग्लैम 21 तो एंड मैं इन्हों दोनों के मिक्सचर दे नाल कुछ नेल आर्ट टाइप बनाऊँगी. तो मैं रीसेंटली किया सो मैं ता करके सोचा कि मैं हुण तुहानू करके दिखा दिंदी हाँ एंड जिहड़ा मेरे को ब्रश हैगा नेल आर्ट ब्रश इहदी हैल्प दे नाल मैं करूँगी इहदे ते नेल आर्ट क्योंकि इहदा टिप काफ़ी स्लीक आ ते बहुत ही हैल्प हो जाती इहदे नाल. सो पहला नेल पेंट सिंपली अप्लाई करूँगी मैं
देन मैं करूंगी उत्ते नेल आर्ट। डन विद द नेल एक्सटेंशनस एंड नेल आर्ट एज वैल। तुम देख सकते हो काफ़ी प्यारा प्यारा होया। एंड गाइज ये तुम विद इन रुपीज़ 40 कर सकते हो, क्योंकि जिमें मैं तुम दसिया मेरा नेल नेल टिप्स एंड नेल ग्लू 400 के विच आ गए, तो मोस्ट प्रोबेबली 500 ला सकते हो। एंड विद इन रुपीज़ 50 तुम घर बैठे ही अपने नेल एक्सटेंशनस कर सकते हो, कोई भी एक्सट्रा नहीं होंगे चार्ज। एंड नेल पेंट्स तो मोस्ट ऑफ द गर्ल्स को होंगे ही आ घर, काफ़ी सारे नेल पेंट्स होंगे है, सो तुम अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। एंड ये बस हम फाइनली ट्रांसपेरेंट नेल पेंट नाल इन्हें सिक्योर करके एंड दैट्स इट विद द फाइनल लुक ऑफ द नेल्स। एंड बहुत ही ज़्यादा प्यारे नेल एक्सटेंशनस हो जाते हैं घर के ही, सो डिवाइड करके तुम आपे हिसाब ला सकते हो 50 रुपीज़ के इन्ने सोहने सोहने नेल एक्सटेंशनस। एंड ये अज का व्लॉग, तो जे तुहानू व्लॉग वधिया लगा तो वीडियो में लाइक शेयर कॉमेंट जरूर करो एंड सबसक्राइब करो चैनल में गाइज, तो इदा ही अपना प्यार देंदे रहो। मिलांगे तुहानू नैक्सट व्लॉग, लव यू ऑल, बाय बाय।